हेलो दोस्तों, देखिए ये है हीरो वालों की स्टीम 160 2022 मॉडल है। आप देख सकते हैं 2022 मॉडल। और ये चली हुई कितनी है, मात्र आप देखिए, ये चली हुई है टोटल 20,264। और आप देख सकते हैं इसके इंजन में एक आवाज़ पैदा हो गई है और बहुत ही अजीबोगरीब आवाज़ है। आपको मैं आवाज़ सुनाता हूँ। देखिए देखिए इसमें एक अच्छी आवाज़ पैदा हो गई है, आप सुन सकते हैं। अब हम इसको चेक करेंगे कि आखिर ये आवाज़ है कहीं की। आप बने रहिए हमारे साथ वीडियो को पूरा देखें। आपको हम दिखाएंगे कि ये आवाज़ कहाँ की है और किस तरीके से क्या करना होगा जो ख़त्म होगी। देखिए दोस्तों, हमने क्लच खोल लिया और बैलेंसर भी खोल लिया है। अब इसको देखते हैं बैलेंसर में क्या मसला है। अभी शूटिंग आंदा देखा था। अब हम इसको बैलेंसर को खोल के देखेंगे। ये जो है ऐसे हिल रहा है। अब ये देख सकते हैं आप, ये कैसे हिल रहा है ये। अब हम इसको खोल के देखते हैं इसका क्या हो गया। ये देखिए आप, ये देखिए इसके अंदर जो भी स्प्रिंग और रबड़ वगैरह जो होती है सब टूटी हुई है और यही है आवाज़ कर रहा था इसमें। अब हम इसका देखते हैं क्या जुगाड़ करना है। जुगाड़ करके फिर आपको बताते हैं। देखिए दोस्तों, ये हमने बैलेंसर रिपेयर किया है। इसके अंदर रबड़ के गुटके और स्प्रिंग होती है वो हमने नहीं डाल दी है। अब हम इसको फिट करेंगे और फिट करके आपको स्टार्ट करके इसकी आवाज़ सुनाएंगे कि आवाज़ में क्या रिज़ल्ट आया है, क्या बात पड़ा है। देखिए दोस्तों, बैलेंसर फिट कर दिया है हमने और देखिए टाइमिंग मिला दी है इसकी। और अब इसको टाइट करके और क्लच कवर को लगा कर फिर हम इसको स्टार्ट करेंगे और देखेंगे आवाज़ कैसी हो गई है। देखिए दोस्तों, ये हमने क्लच का पैकिंग लगा दिया और क्लच फिट कर रहे हैं। तो दोस्तों एक बात का ध्यान रखें, इसमें जो क्लच का पैकिंग है वो होंडा शाइन, अचीवर, स्टीम ये अलग है बिल्कुल। इसका जो है स्टीम 160R का क्लच का पैकिंग इन सबसे अलग है। डिज़ाइन वही है लेकिन साइज छोटा बड़ा है, तो इस चीज़ का ध्यान रखें कि इसका पैकिंग अलग है। देखिए दोस्तों, जो प्रॉब्लम थी वो सॉर्ट आउट हो गई है। अब आप इसकी आवाज़ सुन सकते हैं। सारे भाई रह देना। देखिए अब आवाज़ बिल्कुल शोरूम कंडीशन हो गई है, एकदम सेट बिल्कुल। जो इसमें प्रॉब्लम थी असली वो थी इसका बैलेंसर जो था वो ख़राब हो गया था। बैलेंसर हमने रिपेयर कर दिया और ये दोस्तों वीडियो अच्छी लगे
तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और ऐसी टेक्निकल वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब